अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये चेक करें, मैंने एवरी का इंजन खोला है। जैसे मक्खन डाला हो इसके अंदर, इतनी कालक बहुत ज़्यादा हुई है। इंजन इसका फुल डाउन था, कनेक्टर आड़ आवाज़ कर गए थे। ये टैबलेट कवर चेक करें, बहुत ज़्यादा कालक है। ये दूसरा सामान है। ये टाइमिंग प्लेट चेक करें इसकी, ऑयल पम्प। ये हेड उतार रहे हैं, अभी लड़के हेड खोल रहे थे, तो मैंने कहा चलो एक वीडियो बना के भाइयों को दिखाई जाए कि इंजन बहुत बुरा हाल हुआ है इसका। एवरी है, सुजुकी एवरी। ये इधर टाइमिंग वाली साइड चेक करें, बहुत कालक हुई है। ताकि असल में ये जो लोग गंदा ऑयल डालते हैं, इस वजह से ये पोजीशन बनती है। ये घट